बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुश्क मौसम को अब भूल जाएं, बारिशों के नए सिलसिले की बड़ी खबर आ गई। बारिशें, तेज़ ठंडी हवाएं, बर्फबारी की पेशगोई, कब से कौन कौन से इलाकों में, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो इस वक्त मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क है। बलूचिस्तान के शुमाली मगरबी हिस्सों और पंजाब के मगरबी हिस्सों में हल्के हल्के बादलों का गुजरने का सिलसिला जारी है। बारिशों का कोई भी सिलसिला मौजूद नहीं है। आज रात के दौरान मंडी बाल्दीन, जेलम, चकवाल, तेलंगाना, इस्लामाबाद, स्वाबी मर्दान में हल्की धुंध पड़ सकती है। ताम बालाई हिस्सों में कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा और शुमाली बलूचिस्तान में खुश्क सर्दी पड़ने की तवक्को है। इसी दौरान लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, रेमियार खान समेत सूबा पंजाब के अक्सर शहरों, कराची, हैदराबाद समेत सिंध, जनूबी मगरबी बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क शदीद सर्द रहेगा। मज़ीद रिपोर्ट के मुताबिक मगरबी हवाओं का एक कमज़ोर नया सिलसिला बालाई महदूद इलाकों में 19 नवंबर से लेकर 22 नवंबर के दौरान मुतासिर कर सकता है। सिलसिला सिर्फ महदूद मकामात पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का बाइस बनेगा। आने वाले नए सिलसिले से बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ वादियों में तेज़ ठंडी हवाओं के साथ हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी के कई इम्कानात हैं। इसी दौरान दीर, चित्राल, सुवात, कालाम, मालम जब्बा, दरूश, बाबू सरटाप, इसकारदू, अस्तोर, गिलगित, हंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास, भंगरोट और कश्मीर के भी चंद पहाड़ी इलाकों में हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी मुतवक्की है। मज़ीद वही होगा जो अल्लाह ताला चाहेगा। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।